बता बोल। तो जी आज हमारे 2 मुर्गे जिलानी पार्टी के साथ लड़े हैं। 4 जोड़ हुए थे, जिनमें से 2 की चौथाई उन्होंने हमें दी है और 2 मुर्ग हमारे लड़े हैं। एक मुर्ग धून पे लड़ा है, एक सीधा सीधा लड़ा है। एक मुर्ग को बेहोश कर दिया बीच में और एक को मार ही दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह दोनों कुक्कड़ बहुत अच्छे होके तीसरे पानी में जीत गए हैं। सबको बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत नवाजिश अली पार्टी जिंदाबाद।